हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में आपको बताएंगे हम, अगर होम थिएटर में साउंड की प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रही है, किसी तरह से घैं घैं की आवाज़ आ रही है, तो क्या करना चाहिए इस कंडीशन में। तो दोस्तों आइए इसको खोल लेते हैं, खोल के देखते हैं इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों इसकी स्क्रू हम खोल लेते हैं बैक साइड से। तो ये स्क्रू हमने खोल लिया है, देखिए। और अब ये कवर हटा देते हैं। तो ये बैक साइड का कवर हमने हटा दिया, और जो इसके अंदर ये पीसीबी कार्ड लगा हुआ है, इसको चेक करते हैं कौन सी आईसी ख़राब है। वो आपको हम ये भी बताएंगे इस वीडियो में। ये जो आईसी लगती है इस होम थिएटर के अंदर, पीसीबी कार्ड के अंदर जो 2030 नंबर आईसी का नंबर है, उसको चेक कैसे करते हैं वो भी आपको बताएंगे हम। तो दोस्तों ये पीसीबी कार्ड खोल लेते हैं। तो ये पीसीबी कार्ड हमने खोल लिया है। अब देखिए हीट सिंक के अंदर ये है 3 आईसी लगी हुई है, इनमें से एक आईसी ख़राब है। और ये कौन सी आईसी ख़राब है वो आपको हम बताएंगे। तो देखिए ये 2 आईसी है, जो बाहर वाले स्पीकर उनकी है, और जो एक आईसी है जो होम थिएटर के अंदर स्पीकर लगता है उसकी आईसी है। तो जो अंदर स्पीकर लगा हुआ है उस आईसी के अंदर प्रॉब्लम है। तो ये आईसी हम बाहर निकाल लेते हैं, और इसको चेक करके भी आपको बताएंगे ये आईसी ख़राब क्यों है और इसको कैसे चेक करते हैं। तो इसको हम निकाल लेते हैं इस डिसोल्डिंग पंप की सहायता से। तो इसको डिसोल्ड कर देते हैं पहले। तो देखिए मैंने डिसोल्ड कर दिया है। अब इस आईसी को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो ये आईसी हमने देखिए बाहर निकाल डिसोल्ड हो गई है, और ये इसको हमने बाहर निकाल लिया है। ये जो होल है इसके, इनको खोल लेते हैं, क्योंकि आईसी हमें दोबारा इसमें रिप्लेस करनी है। जो दूसरी आईसी है उसको रिप्लेस करेंगे इसकी जगह। पहले इस आईसी को दिखा देंगे आपको, इसका नंबर दिखाएंगे आपको। ये इस आईसी का नंबर जो है 2030 है, और इसको चेक करके दिखाएंगे ये ख़राब कैसे है और किस तरह उसको किस तरह से जो है चेक किया जाता है इसको। तो देखिए ये मल्टीमीटर लिया हमने, और इसको जो है डायोड मोड पे चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर की जो प्रोब है उनको हम एक साइड लगा देते हैं। देखिए ये शॉर्ट दिखा रहा है, एक पिन पर ले लेते हैं और दूसरी पिन पर लगाएंगे तो ये शॉर्ट दिखा रहा है, और बाकी पिन पे शॉर्ट नहीं दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये ख़राब है। शॉर्ट नहीं दिखाना चाहिए किसी भी पिन पे, 2 पिनों के बीच में शॉर्टिंग नहीं दिखाना चाहिए। तो ये आईसी ख़राब है। तो इस आईसी की जगह हम दूसरी आईसी चेंज करते हैं। तो ये दूसरी आईसी लिए हमने, देखिए 2030 नंबर है, इस आईसी का नंबर भी 2030 ही है। सेम नंबर होना चाहिए, जो आईसी हम निकाल रहे हैं और जो लगाएंगे उसका सेम नंबर होना चाहिए। तो जो आईसी हम लगा रहे हैं उसको देखें, ये इस तरह इसको चेक करते हैं। एक एक पिन पे पकड़ लीजिए आईसी की, और ये इस तरह जो है जो पॉजिटिव नेगेटिव पिन होती है उसको आप इस तरह चेक कर सकते हैं। तो ये आईसी सही है, बराबर रीडिंग है सही। और इसको अब इसके अंदर लगा देते हैं। तो ये हमने लगा दिया, अब इसको टाइट कर लेते हैं। अब इसका जो स्क्रू है उसकी सहायता से इसको टाइट कर लेते हैं। तो ये स्क्रू हमने लगा दिया है। अब इस स्क्रू को हम टाइट कर देते हैं। तो ये स्क्रू हमने टाइट कर दिया है। देखिए ये अच्छे से टाइट होना चाहिए, और बेहतर ये है कि हीट सिंक कंपाउंड भी इसको लगाना चाहिए। इस पर ऑलरेडी लगा हुआ था इसलिए हमने नहीं लगाया। अब इसको सोल्डिंग कर देते हैं।
तो ये आईसी हमने लगा दी है। इसकी वजह से इसमें घह घह की आवाज़ आ रही थी, कुछ साउंड सुना नहीं दे रहा था। अब इस आईसी को लगाने के बाद में आपको क्लियर ब्लूटूथ ऑन की आवाज़ आएगी। देखिए आपको प्रैक्टिकल करके दिखा देते हैं। पहले इसको हम फिक्स कर देते हैं, इस बोर्ड के अंदर इसको फिक्स कर देते हैं। जो इसकी बैक साइड है, जैसे हमने इसको हटाया था इसी तरह हम इसको लगा देते हैं। तो देखिए हमने लगा दिया है, और अब इसको ऐसे ही इसकी जो बैक साइड का कवर है इसको ऐसे ही इसको लगा देते हैं। तो ये हमने फिक्स कर दिया और इसको इसके ये हमने टाइट कर दिया है। तो ये स्क्रू टाइट हो गए, और ये जो दो स्पीकर हैं, जो दो आईसी हमने दिखाई थी उनके लिए हैं, और एक आईसी है जो इसके अंदर एक स्पीकर लगता है उसके लिए है। तो ये हमने इसको आउटपुट वाले लिए लगा दी है। अब देखिए जैसे इसको ऑन करेंगे आपको एक आवाज़ आएगी, तो इससे पता लग जाएगा कि हमारा सेट ओके है। तो देखिए ये ऑन हो गया, आवाज़ आएगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के धन्यवाद। वीडियो अच्छा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए।